मो श्रुति आपको स्वागत कर गोटे नुआ मिनी ब्लॉग आज हॉस्टेल अंडा भुजिया बनैली चलते तार रेसिपी देखा फास्ट रसुण को छिंची देली सरिष तेल ढाल देली सरिष तेल गरम हो सारापर कटा होता पिज को ढाल देली पिज को भलसे फ्राए हेली रेड हवा जाए तापर रेड हो सारापर बिलाती ढाल देली बिलाती ढाल सारे स्वाद अनुसार हलदी लंका गुंड लुण पकईली घंटी देली अंडा को फ्राए कर सारे भल भाव फ्राए हो सारापर जो बिलाती पिज भाजिक रखिलु ताको पकईकी भलसे फ्राए करदेलु पखाड़ खाईदेलु अंडा भुजिया। जदि वीडियो भल लगे तो लाइक करेंगे।